नमस्ते गुड मॉर्निंग मो नीलाचल परिडा ओडिशा पोल्ट्री फार्मिंग चैनल आ गोटे अध्याय को आपण स्वागत। आज आम कथा हवा सीआरडी उपरे आम जो डिजीज एंड ट्रीटमेंट सीरीज चलते तार गोटे इंपोर्टेंट टॉपिक है सीआरडी प्राय पुराना फार्मर समस्त सीआरडी सहित परिचय नुआ फार्मर माने भी ए डिजीज उपरे जानिबा दरकार कहीं कुकुड़ा परिका बिजनेस रे केबे भी हमरो सीआरडी आसी सीआरडी रो फुल फॉर्म है क्लोनिंग रेस्पिरेटरी डिजीज। ए डिजीज रो लक्षण कौन ना कुकुड़ा छुआ समय जो देखिए प्राइमरी ए डिजीज रो प्राइमरी स्टेज रे आपण जे देखिए छुआ माने छिक छिक करवा फीड इनटेक कमेबा कुकुड़ा सब ड्राई देखिबा ड्राई दुसिबा बॉडी वेट कमिया ये है डिजीज रो प्राइमरी स्टेज रो लक्षण। ए स्टेज रे जदि आमे ट्रीटमेंट करी कुकुड़ा भल कर दी परछन सबुठ बढ़िया जदि नहीं ए स्टेज रे जो माने चिन्ह पारंतनी डिजीज को आगो बढ़िया दियंती लक्षण आर कौन कौन देखा जाए कुकुड़ार मुँह फुलवा मुँह छिंचाड़ा नाकर सिंगाणी बाहर एंड दाना न खाई बाड़ घुमाई बसवा ए सब लक्षण देखा जाए या सीवियर सीआरडी कहुए। सीआरडी जितेबाला होमें देखा जे सिमिलार लक्षण इकोलाई केस रे भी हुए से आप प्रथम डेमसियोर हूँ जे फ्लो को आपंकर इकोलाई ना सीआरडी होती जदि सीआरडी डेमसियोर होती ताको लेकिन आम ट्रीटमेंट करें जदि आप इकोलाई अच्छी बाड़ को किंतु सीआरडी ट्रीटमेंट कर ये कौन सी मत भी संभव ना। सीआरडी ट्रीटमेंट केमती कैजुअली आम सीआरडी ट्रीटमेंट दुईटा वे हिं कर गोटे है स्प्रे कि आउ गोटे एंटीबायोटिक आम स्प्रे करके सीआरडी को मिनिमाइज कर एंटीबायोटिक मिनिमाइज को सीआरडी को मिनिमाइज कर ये सीआरडी कैजुअली को टाइम रे बा कौन एज रे देखा जाए आम ताऊपर टिके बर्तमान नजर पकेबा। पूरा ब्रॉयलर फार्म रे कैजुअली सीआरडी चारिटा स्टेज रे देखा जाए ए चारिटा एज रो आम मापी दे पारे। प्रथम है ब्रोडिंग समय 10 दिन रु कम रे द्वितीयटा है आमर 15 रु 17 दिन भितर तृतीयटा है 21 रु 23 दिन रे चतुर्थटा है कौन आमर 30 रु 32 दिन रे ए चारिटा स्टेज रे ही कुकुड़ा को सीआरडी आसे। ब्रॉयलर फार्मिंग रे सीआरडी हबार मुख्यतः 3टा कारण। प्रथम कारणटा कौन ना हठात आमर टेम्परेचर फ्लक्चुएसन हवा धन्य जो ब्रूडिंग समय आपड़ ब्रूडर यूज कर कौन सी कारण बसतः ब्रूडर काम करने बंद होगा जो आम मेंटेन टेम्परेचर कर ड्रप आउट होगा से भी बाढ़ को भविष्य में सीआरडी हबार संभावना अच्छे कि कौन सी कारणवशतः बाहर पवन अधिक जोर आसला कि आमर साइड कभर पाल खसीगला एमती किसी टेम्परेचर डाउन है से क्षेत्र में आमको भविष्य में बाढ़ को सीआरडी हबार संभावना अच्छे। या छाड़ा आउ गोटे जिन कौन ना इन्फेक्शन रे प्रायतः सीआरडी क्लाइमेट बदलवा कि कुकुड़ा देहरे आमर चिक्स जो बाहर की आसते देहरे इनबिल्ट होकर आमर सीआरडी आसी आम जो पेरेंट बार्डर अंडारे कुकुड़ा तैयारी से अंडारे जदि सीआरडी थी ताहले भी आम फार्म रे सीआरडी हबार संभावना अच्छे। 3 नंबर आ सबुठ जरूरी कारण कौन ना आमर बैक्टेरिया जनित सीआरडी तैयारी होए एटा केमती ना जो फार्म रे बायोसिक्यूरीटी कम था बायोसिक्यूरीटी उपर आम आगामी दिन में वीडियो आनिया बायोसिक्यूरीटी उपर मु आपन तथापि जस्ट टिके कह दिए कौन से सीआरडी थिबा फार्म रो आमर जो फीड गाड़ी आसला ता सहित आसला कि सुपरवाइजर सहित आसला कि आम कौन से फार्म को जाइए आसछंती कि कौन से फार्मर आम फार्म को बुलिया आसी सी जदि कौन से सीआरडी इफेक्टेड थिबा फार्म आम फार्म को आसी ताहले से जीवाणु को कैरी करिक आम फार्म जाएंगे नहीं आसी से क्षेत्र भी आम बाढ़ को सीआरडी हबार संभावना अच्छे। ये 3टा है मुख्यतः कारण। आ गोटे अच्छे फंगल इन्फेक्शन गोटे अच्छी जोटा कि आमर दाना वेस्ट माने बेसी दिन दाना रहीगला कि दाना जो मेडिसिन यूज होची से सबूर जदि कौन ना मेडिसिन जदि एक्सपायरी हो जाइए से क्षेत्र में भी आमर सीआरडी हबार संभावना अच्छी। एटा आपड़ केमी जापर ना एट ए टाइम आपण सहित पड़ी 3-4टा फार्म रे जदि सीआरडी सबुजा बाढ़ को होता जानवे आप फंगल इन्फेक्शन। चलते एवं तो आम कथा सीआरडी हवा पछर कारण गुड़ाक कौन एवं आम देखा जदि सीआरडी है आम केमी ट्रीटमेंट करवा देखो आम पूर्व कथा सीआरडी की आम केवल 2टा माध्यम ही ट्रीटमेंट कर गोटे माध्यम है कौन ना स्प्रे आउ गोटे माध्यम है आम एंटीबायोटिक देकर कर जोटा आम कथा सीआरडी जो 4टा स्टेज था भर जोटा इयरली बोर्डिंग समय जोटा सीआरडी चिक्स समय से आम कौन भी
कारणवशतः ताको आम स्प्रे करें से केवल आम एंटीबायोटिक देकर आम मैनेज कर स्टार्टिंग समय एंटीबायोटिक जदि आप सीआरडी मैनेज कर बहुत बड़ लॉस नहीं सहीटा को आम बॉडी वेट को पुणी रिकवरी कर पुणी आम गेन कर किंतु चेष्टा करूँ इयरली स्टेज होता सीआरडी को आप जमी मैनेज करदे पारे। हाँ ये मुझे आउ गोटे जिन ध्यान देवी जदि इनकेस आम कौन भी गोटे एंटीबायोटिक छुआ समय लगे पुणी आउे फार्म रे सीआरडी आसला से बेच रे आपड़ से एंटीबायोटिक को आउे यूज करें कहीं सीआरडी जो जीवाणु से एंटीबायोटिक सहित मैंने एक्वांटेड होती आपड़ केते लिटर मेडिसिन लगेदेले भी सी आ कौन कम लगे ना। द्वितीय सिचुएसन कौन ना आमर जो 15 ରୁ 17 दिन भितर बाढ़ को सीआरडी हो जदि 15 ରୁ 17 दिन भितर बाढ़ को सीआरडी है ताहले ये आम एंटीबायोटिक सहित स्प्रे दीड जगह कम लगे पार स्प्रे आम कौन कर जमी आम रेगुलर स्प्रे रोचे भिओक्स बायोबूस्टर रेस्पिजी ए सब जिन को आम स्प्रे कर या सहित आम कौन कर ना एंटीबायोटिक लगे पार किंतु आम ये आउ गोटे जिन को ध्यान दबा जे आम जदि जापर सोर्सटा कौ सोर्स आम सीआरडी जी आम जानीदे पार जदि आम बाढ़ स्ट्रेस जो सीआरडी होती ताहले ये आम रिच विटामिन ई सोर्स थी कौन भी मेडिसिन दे देकर इजीरे बाढ़ को आम रिकवरी कर दे पारिबा किंबा आम जदि जानिले जे ये जो आम कुकुड़ा को सीआरडी ये जदि बैक्टेरियल इन्फेक्शन जदि आम जिनसा डेमसियोर हो जाते ताले सबुठु बढ़िया मेडिसिन B904 जदि कंटिन्यू चलाउछन्ती आमर बाढ़ एकदम बहुत कम समय क्लीयर हो। हाँ मुझे आपको आउ गोटे जिन माने बहुत दायित्वर सहित कहवाक चाहिए जे आप स्प्रे करूँ कि एंटीबायोटिक दिंतु मिनिमम 3 ରୁ 4 दिन यूज करेंगे जदि गोटे दिन 2 दिन कर कंटिन्यूअस 2 दिन देकर 2 दिन गैप कर से कम दबनी आपको जहाँ मेडिसिन लगे मिनिमम 3 ରୁ 4 दिन कंटिन्यूअस लगे पड़ो। एबे आम जी 3 नंबर स्टेज उपर 3 नंबर स्टेज कौन ना जोटे कुकुड़ा को आमर 21 दिन ରୁ 23 दिन भितर सीआरडी हुए 21 दिन ରୁ 23 दिन भितर जो कुकुड़ा को सीआरडी हुए सेटा आप जानवे फार्म रे इकोलाई थिला चिक समय इकोलाइटा को बाढ़ मैनेज कर देछि किंतु तार एफेक्ट रे ही सीआरडी आमको होछि ए सीआरडी छाड़वाटा एत सहज नुह ए सीआरडी को कंट्रोल करवाटा सबुठ मुस्किल आपड़ एंटीबायोटिक दे पारे स्प्रे करेंगे किंतु देखिए प्रायतः केस रे ए सीआरडी मैनेज हो पारुनी किंतु जदि मैनेज हो पाला बहुत बढ़िया कथा। एंड एबे आम कथा बचे 4th स्टेज रे जो सीआरडी होछि हमर जो कि 32 दिन 30 दिन ରୁ 32 दिन बाढ़ को जो सीआरडी होछि ये सीआरडी रो गोटे स्टेज जो थे आम फार्मर को सबुठ अधिक लॉस हुए कहीं ना ए स्टेज रे कुकुड़ा को आम जानाटा बहुत कष्ट जमी आम कथा हेवी जो सिम्पटम्स गुड़ाक जोटा सीवियर सीआरडी रो सिम्पटम्स मुँह फुलवा कुकुड़ा मुँह छिटकेवा छिंकिवा ए सब जदि लक्षण बाहर ताले गोटे फार्मर जान दे पारिबो जदि नाही आउ को क्षेत्र जानी पारिबो गोटे फार्मर जदि रेगुलर बाढ़ को पोस्टमार्टम करछि से जान दे पारिबो बाढ़ को सीआरडी जदि ए दुटा नहीं आपण जानिला बेले को सीआरडी बहुत मात्रा व्यापी जाइथिबो आ कैजुअली 30 दिन पर कुकुड़ा को सीआरडी मैनेज करिया पइली कोनोसी भी मेडिसिन काम करेनी सेटा हमें केवल जो हमर हेवी लॉस हेवी मोर्टालिटी मैनेज कर दे परिबा किंतु आम केवल स्प्रे दबा एंटीबायोटिक दबाटा से क्षेत्र से केबे भी ठीक नुह 30 दिन कुकुड़ा कहीं हेवी बॉडी वेट लॉस करे आ एंटीबायोटिक से समय कुकुड़ा देह काम करे। चलते ये आम कुकुड़ार 4टा स्टेज आ स्टेज रिलेटेड सीआरडी उपर आम कथा सीआरडी को लेकर आम 3 ରୁ 4ଟା वीडियो आणु ये थिला बेसिक इनफॉरमेशन जो सब फार्म रे सीआरडी रोची तापर बेसिक इनफॉरमेशन। हाँ मुझे आउ गोटे आपको निहाती गोटे जरूरी जिन शेयर करने चाहिए जे बहुत गुड़ाए फार्मर सीआरडी बोली प्रॉब्लम रे अछंती सेमानकर कॉन्सेप्ट ही क्लियर नहीं किए को टाइप रो ट्रीटमेंट कहउछंती ए वीडियो को मु आशा करबी प्राय सब फार्मर पाखे पहुँचतु जदि आमको बेसिक इनफॉरमेशन सब मिलगला कहीं सीआरडी केते प्रकार को माध्यम को एज रे को मेडिसिन लगेवा ए सब जिन जान नथिबा आमे प्रायतः कमान को सजेशन मागुचंती एक तो आम सुपरवाइजर को सजेशन मागिबा किंबा मेडिसिन दुकानी वाला को सजेशन मागिबा गोटे जिनस जानतु आज्ञा सुपरवाइजर पाखे नो डाउट बहुत बढ़िया नॉलेज अच्छी किंतु सेतटा भी सी प्रैक्टिकल ना जे जिनसा देखिक सी आपको एक्जाक्ट जिनसा कहीदे पार सी कौन कर तार नियर बाय टर्म रे जो फार्म रे असुविधाटा हो सेट जो मेडिसिन लगे सी रिकल कर कहीदेव हे तो आप कम न लगे पारे बाकी रहा 2 नंबर
मेडिसिन दुकानी वाला देखो वीडियो माध्यम मु कार भी ये आपको बुराई करा चाहूनी कार पे मु एग्नेस्ट किसी कह चाहूनी किंतु मेडिसिन दुकानी वाला ना सी आपण फार्म विजिट कर ना सी आपन को डिजीज विषय डिटेल्स कहीपर आपड़ जो सिम्पटम कहे से हिसाब से मेडिसिन दब आ से मेडिसिन प्रायतः कौन सी फार्म रे काम लगे हाँ जो पुणी आम टॉपिक को जीवा प्राय फार्मर रे रेगुलर किछि दिन माने बैच रे प्राय बैच रे सेमानकर सीआईडी हुए से फार्मर मानक मोर गोटे भल सजेसन जे जदि आपण फार्म रे रेगुलर सीआईडी रोची ताले फार्म को मिनिमम 2 मंथ पाई बोली गैप दियंतु कहीं ना देखो गैप देले आपण कहबे जे लॉस हो आज्ञा प्रति बैच रे सीआईडी डिजीज हेकरी लॉस होबाटू तो बेटर 2 मास आम फार्म को छाड़ दवा जदि छाड़ दउचंदी सीआईडी गोटे एमतिका माने बैक्टीरिया सीआईडी रो बायोलॉजिकल टर्म तार एमतिका ताकू जदि प्रॉपर प्रोटीन वाला बॉडी न मिलिबो सी एमितरे भी 35 रु 40 दिन रे तार वंश उड़ी जीवो चलते सीआरडी पर आम बेसिक आलोचना कले आर आउरी 2-3 टार भाग आसो टॉपिक आसो सॉरी वॉल्यूम आसो पार्ट 1 पार्ट 2 पार्ट 3 आउ आम सीआरडी पर आउरी डीपली आलोचना करवा वीडियो को लास्ट जाके देखि आ चैनल को एत सुंदर भल पाइबा समस्त विशेष धन्यवाद।